आजकल सर्दी जुकाम बहुत ज्यादा हो रहा है और वायरल इन्फेक्शन इतना बढ़ गया है कि लोग बहुत परेशान हैं। इसका इंस्टेंट उपाय आज मैं आपको बता रही हूँ। यह है दिव्य धारा। ये पतंजलि स्टोर पे आपको मिलेगा, बहुत ही सस्ता है। इसमें एक रोलर होता है, आप इसको एक रुमाल पे लगा सकते हैं। ऐसे रुमाल पे इसको, रुमाल को ओपन करिए और इस पे ऐसे लगा लीजिए पूरे रुमाल पे, और फिर उस रुमाल को फोल्ड कर लीजिए। फोल्ड करने के बाद उसको ऐसे सूंघना है और फिर बंद कर देना है। अगर इसको बंद नहीं करेंगे तो ये ऑब्जॉर्व हो जाता है हवा में, तो इसको सूंघना है फिर बंद करना है। बहुत ही राहत मिलती है जुकाम में, छाती क्लियर हो जाती है। अगर नाक बंद है तो नाक खुल जाता है, गले की खराश ठीक हो जाती है। और इसका दूसरा उपाय है, आप इसको रोलर को खोलिए और इसकी 2 ड्रॉप्स उबलते हुए पानी में डालिए और स्टीम लीजिए।